पेश आई, क्योंकि जिस तरीके से पिछले सालों में इस मुल्क के इदारों को खोखला किया गया, जिस तरीके से इस मुल्क को लूटा गया, जिस तरीके से इस मुल्क के खजाने को, जनाब स्पीकर साहब, इन लोगों ने इस मुल्क के खजाने को इस तरह से बर्बाद किया है, जिस तरह डाके के पैसे मुजरे पे लुटाए जाते हैं, उस तरह से इन लोगों ने बेड़ा गर्क किया इस मुल्क। इनको शर्म नहीं आती किस तरीके से ये बात करते हैं, किस तरीके से ये इनको, तो मैं ये कहता हूँ इनको शर्म नहीं आती जिस तरीके से इन्होंने पाकिस्तान के लोगों का, जिस तरीके से पाकिस्तान के लोगों का खजाने को लूटा गया। अगर प्राइम मिनिस्टर साहब मेरी बात माने, अगर प्राइम मिनिस्टर साहब सर मेरी बात माने, तो इनको उल्टा लटकाना चाहिए लोगों को, ताकि पाकिस्तान के खजाने से पैसा वापस आए। जो 4 सीजन फार्मूला सर, जो 4 सीजन फार्मूला, जनाब हौसला नहीं है, 4 सीजन आप मेहरबानी करें फार्मूला। अभी हम सऊदी अरब गए, खामोशी प्लीज, अभी हम सऊदी अरब गए, ऑर्डर इन द हाउस प्लीज, ऑर्डर इन द हाउस प्लीज, मैं आपको बताता हूँ ऑर्डर इन द हाउस प्लीज। वहाँ पे सर क्या हुआ, ऑर्डर इन द हाउस प्लीज। मोहम्मद बिन फवाद चौधरी साहब, आप पार्लिमानी अल्फाज इस्तेमाल करें, कोई ऐसे पार्लिमानी आप कोशिश करें कि मुहावरा है सर, मुहावरा है, और जो आपने अल्फाज बोले मैं उसको मदद करता हूँ। तो सर डाकू है, डाकुओं को डाकू ना कहें तो क्या कहें? अच्छा सर, हम अच्छा जाए जाके नाचिए आप। खामोशी प्लीज, रोयल असगर ऑर्डर इन द हाउस प्लीज। अच्छा सर, ऑर्डर इन द हाउस प्लीज। सर आप बात सुन लेना, ऑर्डर इन द हाउस प्लीज। सर ऑर्डर मैं पहले से अल्फाज को एक्सपंज कर चुका हूँ, तो ऑर्डर इन द हाउस नहीं होगा, फिर यही कुछ होगा जी। मैं आपको बताता हूँ इन्होंने क्या किया। 3 दिन में आप कोशिश करें, खुर्शीद शाह कमेटी ने, एक मिनट, खुर्शीद शाह PIA तबाह कर दी, स्टील मिल तबाह कर दी, रेडियो पाकिस्तान तबाह कर दिया, पाकिस्तान टेलीविजन तबाह कर दिया, और अब कहते हैं हमसे ये बात भी ना कहो। पार्लिमानी चोरी और सीना चोरी कहते हैं इसको। आप पार्लिमानी उसके अंदर बात करें, पार्लिमानी कह देते हैं, आप पार्लिमानी लैंग्वेज इस्तेमाल करें प्लीज। आइंदा पार्लिमानी लैंग्वेज इस्तेमाल करें। अच्छा, अब बात यह है कि ये मुझे नहीं समझ आता कि लूट मार तो पार्लिमानी है, और डाकुओं को डाकू कहना जो है वो पार्लिमानी नहीं है। एक बेंच करता हूँ मैं, लूट मार करना पार्लिमानी है, लूट मार करना पार्लिमानी है। सर आप ये कहे कि लूट मार करना और अपने चमचों कड़छों को, सरकारी इदारों को तबाह करना, आप जो भी बात करे पार्लिमानी आदाब के मुताबिक करें, पार्लिमानी आदाब के मुताबिक करें। डाकू को डाकू ना कहे तो क्या कहे? डाकू को डाकू ना कहे तो क्या कहे? मैं बिल्कुल मैं समझता हूँ कि आपको डाकू को डाकू ना कहे तो क्या कहे? चोर को चोर ना कहे तो क्या कहे? तो ये सारे डाकू आप वक्त इदारों का हाल हुआ। आप प्लीज अब सर, आप खुर्शीद शाह साहब ने 800 आदमी 3 दिन में PTV के अंदर भर्ती कर, पार्लिमानी